अरे खाना यहाँ रखा है, वहाँ क्या कर रहा है? चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। अरे वहाँ छत पे क्या कर रहा है? खाना यहाँ रखा है। अरे ऊपर क्या कर रहा है? खाना यहाँ रखा है। अबे मानता क्यों नहीं है? अरे पापा वहाँ क्या कर रहे हो? खाओ आके बैठो। फिर से ऊपर चला गया, नीचे आ। अरे खाओ पापा। अरे तुझे नहीं खानी ना खा, मैं खा लूंगा। हाँ?